हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। तो आज हमारी फोनिक साउंड सीरीज की 10th क्लास है। 10th क्लास। तो आज का हमारा लेटर रहेगा जे। जे, दिस इज कैपिटल जे, दिस इज स्मॉल जे, दिस इज मम्मा जे एंड दिस इज बेबी जे। और इसका साउंड होगा ज। ज ज ज। इससे रिलेटेड कुछ इमेजेस हैं। ज ज जैम, ज ज जैक फ्रूट, ज ज जैक फ्रूट, ज ज जोकर, ज ज जोकर, ज ज जूस, ज ज जूस, ज ज जग, ज ज जग। और आज का आपका टास्क रहेगा, आपको पेपर से और एक इस तरह से दोना लेकर, ऐसा कुछ कटोरी लेकर आपको इस तरह से जेलीफिश बनानी है। जेलीफिश, ज ज जेलीफिश। या फिर आप इससे जेलीफिश नहीं बनाना चाहते तो जंगल बना सकते हैं। आप एक जंगल बनाइएगा, अपने सारे टॉयज को रखिएगा और उससे एक जंगल बनाइएगा। मैं यहाँ पे इमेज पेस्ट कर दूंगी कि आप टॉयज से किस तरह से जंगल बना सकते हैं। तो आज आप ज ज जंगल, जे फॉर जंगल, या फिर जे फॉर जेलीफिश। आज जैसे रिलेटेड हमारी लाइन रहेगी जोकर से रिलेटेड। So, Sita Joker, big and bright. Sita Joker, big and bright. Dancing left, dancing right. Dancing left, dancing right. With a funny red nose. With a funny red nose. With a funny red nose. Look at him go on his toe. Look at him go on his toe. ओके, तो क्लैप बच्चों, आज की हमारी क्लास यहीं खत्म होती है। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय।